Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to my cooking channel सीमा शेफ with easy and quick recipes. व्यूअर्स, आज हम बनाएंगे चिकन सूप। मैं अपने घर की होममेड रेसिपी शेयर कर रही हूँ। बहुत डिलीशियस, सिंपल एंड सुपर टेस्टी चिकन सूप की रेसिपी। तो रेसिपी स्टार्ट करते हैं। मज़ीद वीडियो पे जाने से पहले प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। साथ ही बेल आइकन प्रेस करें ताकि हर मेरी आने वाली वीडियो आप तक पहले पहुंचे। चिकन प्रेशर कुकर में बॉईल कर रही हूँ। आप चाहें तो सिंपल पॉट में भी कर सकते हैं। मैंने चिकन लिया है विथ बोन्स और उसको प्रेशर कुकर में ऐड करेंगे। 3 गिलास मैंने वाटर ऐड किया है, आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। देन ऐड करेंगे 1 तेज़पात, सिनेमन स्टिक और लहसुन का जो, और उसको ऐड करेंगे। बॉयल आने देंगे। बॉयल आने के बाद ये जो ऊपर झाग पहले बनता है चिकन का, ये रिमूव करेंगे छन्नी से। देन कवर करके तकरीबन 10 मिनट के लिए कुक करेंगे। जब 1 से 2 विसल बजेगी तो हटा देंगे। चिकन बहुत अच्छे से टेंडर हो गया है, अब कूल होने देंगे। जब कूल हो जाएगा तो बोटियाँ अलग कर देंगे और चिकन सूप अलग। देन चिकन की बोटियों को हम श्रेड कर देंगे। कॉर्नफ्लोर का मिक्सचर बनाते हैं। 1 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर, थोड़ा सा वाटर ऐड करेंगे और मिक्स करेंगे ताकि लम्स ख़त्म हो जाए। कॉर्नफ्लोर बहुत ही कम क्वांटिटी में मैं ऐड करती हूँ, आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। एक पॉट लेंगे, उसमें 1 टेबलस्पून ऑयल ऐड करेंगे। वेजिस को सौते करेंगे इस ऑयल में। आप अपने पसंद की वेजिस ऐड कर सकते हैं। मेरे पास कैरेट थी तो मैंने कैरेट्स को ऐड किया स्मॉल पीसेस में कट करके। 2 से 3 मिनट के लिए सौते करेंगे। देन कवर करके रखेंगे। इतनी देर तक कुक करेंगे जब तक ये टेंडर ना हो जाए। मैं ऐड करूँगी ग्रीन ऑनियन का वाइट पार्ट ऐड करके और सौटे करेंगे। देन चिकन स्टॉक ऐड करेंगे। बोटियाँ अलग की थी और सूप अलग किया था। सूप को मज़ेदार फ्लेवर देने के लिए ये हॉट सॉस ऐड की है, सोया सॉस। ये श्रेड की हुई चिकन इतनी होनी चाहिए, नहीं तो बहुत ज़्यादा ओवर हो जाती है। 1 टीस्पून टमाटो केचप, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाता है। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट और ब्लैक पेपर पाउडर ऐड कीजिएगा। सारी चीज़ों को अगेन मिक्स करेंगे और 2 से 3 मिनट के लिए कुक करेंगे ताकि जो कच्चापन है सूप का वो निकल जाए और सॉसेस का जो टेस्ट है वो डेवलप हो जाए। अब ऐड करेंगे कॉर्नफ्लोर मिक्सचर, थोड़ा थोड़ा करके ऐड करते जाएंगे और एकदम से मिक्स भी करेंगे। अब 1 मिनट तक कुक करेंगे। 1 मिनट के बाद मैं यहाँ पर एक वाइट ऐड कर रही हूँ, आप चाहें तो पूरा ऐड भी कर सकते हैं। अगेन हम मिक्स करेंगे रैपली ताकि एक अच्छे से मिक्स हो जाए और इसको 1 से 2 मिनट के लिए कुक करेंगे ताकि एग का जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। 1 मिनट के बाद चिकन सूप रेडी हो गया। ऐसी कंसिस्टेंसी चाहिए। ग्रीन ऑनियन ऐड करके अब हॉट सर्व करते हैं। जनाब, ये होममेड चिकन सूप रेडी है। ठंडे ठंडे मौसम में ये गरम गरम चिकन का सूप इंटेक करें और सर्दियों की शामों को एंजॉय करें। तकरीबन 35 मिनट में चिकन सूप इजीली रेडी हो जाता है। आप चाहें तो यहाँ पर आप नूडल्स भी ऐड कर सकते हैं और कॉर्न्स भी। मैं ये सिंपल सिर्फ वेजीज का सूप बना रही हूँ चिकन के साथ, तो मैंने इसलिए कॉर्न ऐड नहीं किए। आप चाहें तो कर सकते हैं। व्यूअर्स, ये था आज का होममेड चिकन सूप। बहुत ही हेल्दी, टेस्टी एंड डिलीशियस चिकन सूप। उम्मीद है आप सब लोग बहुत लाइक करेंगे और अपनी राय का इज़हार भी करेंगे। जाते जाते लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट, शेयरिंग याद से किया करें। अपना और अपनी फैमिली का बहुत सारा ख्याल रखिए। इंशाल्लाह जल्द मिलेंगे एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड अल्लाह हाफ़िज़।